Good evening, everyone. So good to see you in this number after the, tea. And I'm fortunate enough that I got the opportunity right here with GCET and with TEDx, right? Every 10 minutes in India, somebody's thinking to doing business, somebody's thinking to quitting the job and follow their passion, somebody's thinking that why me, why not him, right? And only few are able to follow their heart, right? My dear friend, my topic is very simple. The longest journey from head to heart, right? Whenever any speaker, motivational speaker or any CEO come on a stage and they said, I was very hungry, I was poor, my parents, my family was not good and still I could have done it. And then we conclude that he was so passionate, so focused, he was so purpose driven guy and we think, wow, wonderful. Ek din mein bhi aisa kuch karunga, right? But I found out there is a missing link in between this purpose and passion. Right? Because if this is the answer, if somebody want to get succeed in life, right? Then if the purpose is the answer, if the passion is the answer, then everyone know the secret. Then why everyone is not successful or happy, right? So I found out three things. One is passion. Third, you obviously know it's a purpose. But the middle missing thing is pain. I think purpose which came out of pain will be eternal passion. Let me repeat again. The purpose or the passion which is coming out of pain, it will be sashvat. Unless until you understand your pain deep down, what is one thing that you cannot tolerate? Right? It's like somebody's mother is admitted in hospital and if doctor says, dekho bhai, 2500 rupaye ke 5 injection lagane padenge. Maan lo ye bhai sahab ki salary 5000 rupaye prati maah hai. Kya wo 2500 ke 5 injection lagwayega? Haan ya na? आप सबको मुंह में पोलियो दिया था बचपन में? ओके गुड चलो राइट सो हाँ वो कुछ भी करके वो 5 इंजेक्शन दिलवाएगा सो इट इज नॉट पैशन इट इज नीदर पर्पस इट इज द पेन विच मोटिवेट्स पीपल फॉर द लॉन्गर रन ऑफ टाइम आई एम नॉट यू कैन क्लैप 2011 में मैंने एक पोएट्री लिखी थी आई वांट टू शेयर विद दैट राख बन जा ना है तुझको फकत चंद रोज की बात है राख बन जा ना है तुझको फकत चंद रोज की बात है राख में लगानी आग तुझको फकत चंद रोज की बात है तू न झुकना किसी के दर पे तू न झुकना किसी के दर पे तेरा उठना फकत चंद रोज की बात है राइट बातों बातों में ही न रह जाए तेरा आना जाना क्योंकि जीना फकत चंद रोज की बात है सो माय डियर फ्रेंड राइट देह और देव राइट Your देह and देव के बीच में जीवन है राइट और बर्थ एंड द डेथ इज इन बिटवीन इज लाइफ एंड इफ आई वॉन्ट टू स्पेल लाइफ इट इज CHOICE इट इज चॉइस राइट सो वॉट एवर यू गोना चूज इट विल रिफ्लेक्ट एट द एंड ऑफ योर डे राइट यू आर द रिफ्लेक्शन ऑफ योर चॉइसेस Right, so it's very, very important thing that you understand your pain, right? Passion is important, but I think every speaker has covered up that passion and purpose. So I'm going to stick with pain, right? So I'm not denying it. Okay, if I say cricket, which name you remember? Okay, the God, Mahi, wonderful. So I'm good. See, I can do mind reading. So it's a Virat Kohli, Dhoni, and Sachin, right? So okay, one more. If I say golf, who is the number one? See, again, I'm a mind reader. Tiger Woods. Okay. If I say Bollywood movie star, Shah Rukh, Amitabh. Okay. Right? If I say pain, do you really believe that they have found their passion early in the age? Shah Rukh knows exactly what he wants in a very early age. Amitabh knows in a very early age that what he wants. Right? Tendulkar knows from very early age that what he wants. So they are able to freeze their passion. That's why they are able to chase their purpose in life. My dear friend, I am the speaker for those who has not yet found that passion for them. And I think a lot of people are like me. Those who have not there found their passion, right? Yeah, I like cricket, but not that much that I will quit a job and do play cricket. I like the badminton. I want to be entrepreneur, but not that good or that
passionately that I will quit the job and I will start my own firm. So I'm the speaker for those who have not yet found their passion or purpose in life, right? So pain. You will agree with me that probably you don't have a common thing with everyone is not passion, not purpose. But if I say pain, then I'm sure most of you will agree with me that, yeah, we have some sort of pain which we have in our life, right? So if you focus on pain, right, if you realize that pain, then perhaps eventually you will realize your purpose and your passion. So how you can do that? You know this incident? What? Which incident? Mahatma Gandhi was thrown from the train, right? Now tell me that when he was thrown out of the train and everything was, you know, devastating for him, he did take the oath that I will make my country freedom, right? That decision was out of passion, purpose, or out of pain or guilt. So remember that, right? If you check major successful people's background, you will definitely found that one thing that was paining them a lot, and that's why they have chased their dream. So my dear friend, don't neglect the power of pain. Passion is great, purpose is great, but power is bigger than this two word, right? One more example. Have you know, you have watched the movie called Swadesh? देखा ना? देखो स्वदेश में एक बढ़िया सा सीन है जहां गांव वाले रावण दहन करते हैं और स्ट्रीट लाइट पूरी जगमगा रही है और जैसे ही रावण दहन शुरू होता है राइट लाइट चली जाती है तो शाहरुख खान को लगता है यार ये कैसा गांव है लाइट भी नहीं है पर मालूम है गांव वाले क्या बोल रहे थे गांव वाले बोल रहे थे यार लाइट नहीं है तो रावण दहन और भी अच्छा लगता है सो दे डोंट रियलाइज इट कि लाइट होना इज द बेसिक नेसेसरी ऑफ अ सिटीजन ऑफ इंडिया सो हम इंडियंस है ना बहुत पॉजिटिव है हम हर एक चीज में कुछ ना कुछ पॉजिटिव ढूंढ ही लेते हैं कि कार पंचर हो गई ना अच्छा हुआ यार मतलब देख आगे एक्सीडेंट था इसलिए नहीं पंचर हो गई वी आर सो पॉजिटिव पीपल आई डोंट सी दैट वी आर नेगेटिव पीपल वी फाइंड हमारे पास लंबी गाड़ी नहीं है उसका कोई पेन है ही नहीं हमारे पास बड़ा बंगला नहीं है उसका कोई पेन ही नहीं क्योंकि हमारे धर्म में सिखाया ये कि यू नो पैसा तो हाथ का मैल है और अगर मतलब मेरी माँ अगर ऑडी देखती है तो मैं देखू वाह ऑडी बोले आप बताओ तो बे नंबर वाला जो है आर यू गेटिंग इट मतलब बड़ी काली मतलब ये हमारे गुजराती में ना गर्थू थी राइट अगर किसी ने कुछ अच्छा किया है सो इट इज आउट ऑफ सम बैड ओनली वी नेवर रिकॉग्नाइज एंड रियलाइज दैट गुड पीपल आर देयर हु हैज मेक द मिलियंस राइट दैट्स व्हाई इंडिया इज स्पिरिचुअली वेरी हाई बट वेल्थ वाइज वी आर वेरी लो राइट सो वेरी वेरी क्रूशियल एंड इंपॉर्टेंट दैट यू मस्ट बी जिस बंदे जो व्यक्ति दो टाइम खाना नहीं खा सकता उसके फैमिली में नहीं है तो वो क्या पूजा करेगा और क्या भगवान को पाएगा राइट बेसिक नेसेसरी इज नॉट बीन फुलफिल्ड सो इट्स वेरी वेरी क्रूशियल इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी रियलाइज इट राइट कि हाँ दिस इज द दिस मतलब आई डोंट नो वेदर गॉड हैज गिवन यू समथिंग एल्स और नॉट बट बॉडी फॉर श्योर इट्स गिफ्टेड बाय गॉड इट्स नॉट येट मैन हैज नॉट क्रिएटेड बॉडी राइट सो एक ही चीज है जिसे आपको ईश्वर ने दी है अगर वही चीज का आप सर्वश्रेष्ठ इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो जब जवाब देना आएगा तब दुख ज्यादा आपको ही होने वाला है राइट सो थ्री सॉल्यूशन एंड आई विल बी डन आर यू रेडी वंडरफुल लिसनिंग टू सुप्रीम एंड माय डियर फ्रेंड आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट मेडिटेशन राइट लिसनिंग टू सुप्रीम one day I woke up at 2:30 in the morning. I live nearby the highway, right? And I was able to listen the truck zoom. I'm not able to do that. But जैसे truck जाता है, कैसा आवाज आता है? वैसे मुझे 2:30 बजे अपने घर में मेरे bedroom में सुनाई दिया. मैं सोच रहा था यार पूरे दिन कभी भी दिन में आवाज सुनाई नहीं दे रहा. विश्वामित्री हमारा रेलवे स्टेशन है उसकी मुझे ट्रेन की विसल सुनाई दी सुबह 4 बजे. Have you realized that? ऐसा कुछ सुबह हुआ हो, right? तो मैंने realize किया ये जो voice है वो मुझ तक क्यों पहुंच पाया जो दिन में नहीं पहुंचता क्योंकि रात के 2:30 बजे स्टेशन और मेरे घर के इन बिटवीन लेस ऑफ अ बैरियर्स सो वॉइस कैन ट्रैवल फार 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 अवे आइंस्टाइन कहता है ई इज इक्वल टू एमसी स्क्वायर मतलब एनर्जी कैन नॉट बी डिस्ट्रॉय कैन नॉट बी क्रिएट इट चेंज वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म राइट सो सेम विथ इफ यू देखो यार ऊपर वाला या सुप्रीम आपके साथ अविरत बातें कर रहा है आपको सुझा रहा है क्या कर क्या नहीं बट आप ही कभी शांति से नहीं बैठे
इसके लिए आपको दूर का सुनाई नहीं दे रहा। और शास्त्र से कहते हैं वो तो बहुत नजदीक में नजदीकी भी वही है और दूर में दूर भी वही है। सो यू स्टार्ट सिटिंग क्वाइटली, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट मेडिटेशन, आई एम सेइंग दैट सिटिंग क्वाइटली, आपकी जितनी एज है उतने मिनट आपको चुप बैठना है। सच में इतना ही? हाँ इतना ही। मोबाइल छोड़ दो, जितने भी गैजेट है छोड़ दो, एक नोट पेन ले लो और शांति से आपकी जितनी एज है उतने मिनट आपको बैठना है। देन यू आर एबल टू अंडरस्टैंड पर्पस, पेन एंड पैशन, राइट। वन मोर थिंग, यू नो, ट्यून योर रेडियो। यू ऑल हैव मोबाइल फोन विथ यू विच इज अनेबल टू एफएम रेडियो, राइट। आई डोंट नो आनंद में कितने एफएम आ रहे हैं, पर बड़ौदा में 5-6 एफएम रेडियो है। अगर मैं बड़ौदा में हूँ और मेरा मोबाइल अनेबल है एफएम, मैं हेड जैक डालूंगा और अगर मुझे तेजल जाने का आवाज सुनना है तो मुझे सुनने के लिए क्या करना पड़ेगा? ट्यून करना पड़ेगा। मतलब वो रूम में 5-5 एफएम के वेव्स है, राइट। बट अनलेस एंड अनटिल आई ट्यून टू पर्टिकुलर स्टेशन, आई एम नॉट एबल टू लिसन दैट वॉइस। सो माय डियर फ्रेंड, आप जहां भी हो वहां सक्सेस के वेव्स, सफलता के वेव्स, सुख के वेव्स, अपॉर्चुनिटी के वेव्स अविरत कुदरत छोड़ ही रही है। बट अनलेस एंड अनटिल यू ट्यून विद दैट वेव्स, यू विल नॉट एबल टू गेट इट। सो सेकंड एंड मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग इज ट्यूनिंग योर रेडियो, दैट इज योर थॉट प्रोसेस। थैंक यू। 2 minutes, right? Third and final is find and focus, right? If you're not settled for passion, if you have not yet settled for purpose, I would urge you that find that one thing which is paining you a lot, right? Boss, this is the last thing. Ab bahut ho gaya, right? So make sure that you, just Steve Jobs ne kaha na Stanford ke speech mein, ke don't settle unless until you find it, right? So wahi copy hai, right? So find that pain, right? Then don't settle. And when you found that pain, make sure that you focus on it, right? हम सब ने छोटे बच्चे थे तब वो नहीं मैग्नीफाइंग ग्लास से कागज जलाया होगा। मान लो धूप में मैं खड़ा हूं, बड़ा सा मैग्नीफाइंग ग्लास भी है मेरे पास, कागज भी है और जल नहीं रहा है, ऐसा पॉसिबल है? हाँ, क्यों? मैं मैग्नीफाइंग ग्लास को हिला रहा हूं, हिला हिला करूंगा तो वो पिन पॉइंट ही बनेगा और कागज जलेगा नहीं। सो यू हैव ऑल द टूल्स टू गेट सक्सीड इन लाइफ, बट इफ यू आर नॉट फोकस, यू विल नॉट एबल टू गेट सक्सेस इन लाइफ। लास्ट 1 मिनट एंड लास्ट स्टोरी, आई एम डन विद दैट। एक बार एक कपल एक 5-स्टार रेस्टोरेंट में जाते हैं, राइट, और दे गॉट अ एनिवर्सरी, तो बढ़िया सा जगह हस्बैंड उसको बिठाता है और वो जब एंटर होते हैं तो वहाँ एक बड़ा सा गोल्ड का टेबल और गोल्ड की चेयर रखी थी। हाँ, उसमें एक बढ़िया सा कुत्ता था जिसके गले में हार, मतलब डायमंड नेकलेस, और उसके साथ कुत्तों को जो पसंद है वो सब चीज उसके सामने रखी थी, राइट। और कुत्ता कू कू करके रो रहा था, थोड़ी देर के बाद कू कू करके रोए, तो लड़की से रहा नहीं गया कि कुत्ता भी कैसा बेवकूफ है, कुत्ता तो कुत्ता, राइट। इतना सब उसको जो कुत्ते को अच्छा लगे वो खाना दिया है, डायमंड सेट है, गोल्ड चेयर है, और फिर भी रो रहा है, तो उससे रहा नहीं जाता। उसको हस्बैंड को बोल दिया, पूछो ना, सूचे फोकस ऑन एनिवर्सरी, लेकिन नहीं, पूछो ना क्यों रो क्यों रहा है, इतना सब अच्छा है, ऑल द फेवर्स आर देयर विद हिम, राइट। सो वो मैनेजर जैसा आता है उसको पूछता है कि व्हाट इज मैटर, राइट, ये कुत्ता इतना अच्छा खाना है, चेयर है, सब है, तो रो क्यों रहा है, बीच बीच में कू कू करके रो रहा है। तो मैनेजर बोले, छोड़ो ना इसमें, आप यू एंजॉय योर डे, राइट। तो नहीं नहीं बताओ ना, अभी ना मना किया तो निषेध ही निमंत्रण है, राइट। तो उसको चेस ज्यादा हुआ कि नहीं नहीं बताओ क्यों रो रहा है। तो देखो ऐसा है कि वो जो चेयर पे बैठा है वो चेयर में से एक कील निकली हुई है और जैसे ही वो कंफर्ट होने जाता है वो कील उसको चुभ रही है, राइट, इसलिए वो रो रहा है। तो वो लेडी पूछती है कि यार इतना अगर चुभ रहा है तो उठ के खड़ा क्यों नहीं हो जाता? तो मैनेजर बोल रहा है, उतना नहीं चुभ रहा है ना। सो माय डियर फ्रेंड, लास्ट 3 सेकंड मैं विश कर रहा हूं कि आप सबको आज इतना चुभे, इतना चुभे, इतना पेन हो कि आप खड़े हो जाओ एंड यू डू समथिंग ग्रेट विद योर लाइफ। दिस इज विश्वास जांबू साइनिंग ऑफ। थैंक यू सो मच।